क्यों? तो गाइस देखिए ये लड़का क्या ही एटीट्यूड कर रहा है गाइस, तो देखो। फिर कैसा दूं? फिर कैसा ओ भाई दूं? बच्चा बड़ा वाला चाहिए, ये चलेगा अपने क्या? आप डबल को फैन के बहुत साथ बड़ा में? समझ रहा है ये बच्चा, देखो गाइस। अरे भाई ये पंखा कितने का है? ये ला, हाँ? ये पंखा तुम्हारे को 500 रुपए में आएगा। अच्छा दे दो एक। ये दे दूं? हाँ दे दो। ओके। ओ भाई ये इसका आपका पैसा पंखा। है कि नहीं इसके और पास चेक कौन पंखा ही। करेगा? चेक करके दो। चेक ओ कराओ। भाई हाँ। चेक भी करके देना पड़ेगा इसको। ओ भाई ये मैनुअल है, ये इसका केबल है ओ भाई और ये इसका बेल्ट है, ठीक है? पंखा तो देखो, ऐसा अच्छा है पानी डालेगा गाइस, इसमें। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कर देना। मतलब कूलर जैसा है क्या? हाँ